हेलो दोस्तों। तो आज हम लोग ये फिटिंग कर रहे हैं। एक ये छोटा सा किचन रहेगा यहाँ पास। तो ये जो सामने में देख रहे हो झिरी कटा हुआ, यहाँ पास एक सिंक रहेगा। यहाँ पास एक नल पॉइंट। सिंक के लिए बस टंकी वाला एक ही नल पॉइंट रहेगा, ताज़ा पानी नहीं रहेगा। और ऐसा है ये, यहाँ पास एक नल पॉइंट छूटेगा ये वाला, और यहीं बीच से होल होके बाहर निकल जाएगा जो कि बेसिन वाला पॉइंट बनेगा। और ठीक वैसी ये है SWR फिटिंग। आगे एक सिंक का पानी वेस्ट पाइप निकलने के लिए, नहाने ट्रैप, आगे टी लगा, और सीधा जो बाहर बेसिन लगेगा उसका वेस्ट पाइप इसी में आएगा। और ये अंदर ये जो चेंबर है, ये पानी वाला चेंबर है। इसके साइड में लेटरिन वाला चेंबर है, लेकिन ये बाथरूम लाइन है तो इसमें हम पानी वाले चेंबर में डाल देंगे बाथरूम वाला। और यहाँ पास एक वाइट ही लगा है शू, जो इस साइड है। यहाँ पास निकल के आएगा, यहाँ पास एक नहाने ट्रिप हो जाएगा, और एक नल पॉइंट ये है। तो इसका थोड़ा सा फिटिंग बचा हुआ है, तो इसको मैं करके दिखाता हूँ। और ये जो ये वाला टंकी वाला फिटिंग है, ये इसको भी अभी करके दिखाएंगे। टोटल फिटिंग CPVC पाइप का है। तो दोस्तों, अब हम लोग CPVC ये पाइप फिटिंग, ये नल फिटिंग ये चालू कर रहे हैं। ये दोस्तों, तो हम लोग फिटिंग चालू कर चुके हैं, उसमें जाम कर लिए हैं। तो ये दोस्तों, ये CPVC पाइप का फिटिंग कर चुके हैं। ये काम के टाइम दिखाते नहीं बनता है, बस ऐसे ही दिखा रहा हूँ। ये एक पॉइंट ये खड़ा कर दिए हैं ये, और यहीं पास बीच में टी मराया है। ये टी है, ये दूसरे साइड निकल गया है बेसिन के पॉइंट के लिए। और एक पॉइंट ये खड़ा हो जाएगा ये वाला। तो इसका फिटिंग नहीं किया हूँ अभी, ये 4 इंची वाला काम कर रहा था इसका ढलाई का। ये मैं दिखा चुका था, इसका आधा ढलाई कर लिए थे। ये वाइट ही है, वाइट के पास ये शू लगा है, इसका मैं बचाया था फिटिंग करने के लिए। ये अभी कर रहे हैं। वो नहाने ट्रैप लगा है, इसका नापी कर इसमें फिटिंग कर देंगे और इसमें ढलाई कर देंगे। इसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। ये फिर ये चेम्बर में भी डल चुका है पाइप। ये तो इसमें वाशर लगा चुके हैं, अब सॉल्वेंट लगाना बचा है।